मैं यहाँ पे आया था मेरा लोअर बैक पेन के लिए। हाँ हाँ। ये तकलीफ मुझे 2012 से। तो फर्स्ट टाइम मुझे जब पेन हुआ तो मैंने वहाँ के ऑर्थोपेडिक को दिखाया। तो उन्होंने बोला कि भाई तुम पहले जाके एमआरआई निकालो। तो एमआरआई का रिपोर्ट जब आया तो उन्होंने कहा कि भाई तुमको ऑपरेशन करना पड़ेगा, ये ऐसे नहीं मिटेगा। मैंने बोला ठीक है, और मुझे ऑपरेशन करना नहीं था। डॉक्टर ने बताया मेरे को मैं आपकी ट्रीटमेंट के पीछे जान लगा दूंगा, और उसने लगाई। फिजिकली और मेंटली इतना डिस्टर्ब था। फिजिकल तो पेन बहुत था, और इवन इसकी वजह से मैं काम कर नहीं पाता था, तो मेंटली भी डिस्टर्ब था। ये बराबर है। सारी चीज़ों में से मुझे बाहर लाने वाले ये डॉक्टर संदीप। आया तभी तो टेढ़ा हो गया था पूरा। हाँ अब एकदम। मैं सीधा जा रहा हूँ और सीधा आ भी रहा हूँ। यस।